بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میرے ٹھیک پیر ندیم گلانی میں آپ سب کو خوش آمدید. فیض صاحب کی نظم ہارٹ اٹیک. درد اتنا تھا کہ اس رات دل وحشی نے ہر رگے جان سے الجھنا چاہا، ہر بنے منہ سے ٹپکنا چاہا، اور کہیں دور تیرے سہن میں گویا پتا پتا میرے افسردہ لہو میں دھل کر اس نے ماتاب سے آزردہ نظر آنے لگا. میرے ویرانہ تن میں گویا سارے دکھتے ہوئے ریشوں کی تنابیں کھل کر سلسلہ وار پتا دینے لگیں رخصتِ فاصلہ شوق کی تیاری کا. اور جب یاد کی بجھتی ہوئی شموں میں نظر آیا کہیں ایک پل آخری لمحہ تیری دلداری کا، درد اتنا تھا کہ اس سے بھی گزرنا چاہا، ہم نے چاہا بھی مگر دل نہ ٹھہرنا چاہا. فیصل کی اس نظم ہارٹ اٹیک سے آج پروگرام شروع کرنے کی سب سے بڑی جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ آج جو میرے مہمان ہیں ان کا تعلق کچھ ہارٹ اور اٹیک سے ہے. کسی تعارف کے محتاج نہیں. پاکستان کا بہت بڑا نام، پاکستان کے مین اسٹریم کے بڑے کارڈیولوجسٹ کا جب نام آتا ہے یا ان کی لسٹ بنتی ہے تو ان کا نام سر فہرست ہوتا ہے. زیادہ تمہید باندھتے ہوئے اگر تعارف کروائیں گے تو میرے خیال میں پروگرام سارا اسی میں گزر جائے گا. چلتے ہیں ہمارے مہمان کی طرف، ڈاکٹر بھگوان داس مالی صاحب. سلام اللہ صاحب. وعلیکم السلام. خوش آمدید. مہربانی ندیم صاحب، بہت شکریہ. بڑی مشکل سے ٹائم آپ کو ملا ویسے. ہاں بڑی مشکل سے، تھوڑی مصروفیات ہوتی ہیں اس وجہ سے. آپ سے ڈاکٹر صاحب سے ہم بار بار، اب ان کی مصروفیات کا بھی ہمیں احساس ہے، دوست ہیں تو ہم ظاہر جانتے ہیں، لیکن ان کا پیار اور محبت اتنا ہے کہ جب تک یہ اس پروگرام میں آ نہیں رہتے تو میں نے بھی جان نہیں چھوڑی. آج ان کا پیار کے وقت یہ آپ کی محبت ہے ندیم صاحب، جو آپ نے جو عزت بخشی، بڑی مہربانی آپ کی. آپ اس قابل ہیں، یہ ہمارے لیے خوشی کی باعث ہے ہمارے لیے کہ آپ آئے. بہت شکریہ. کہاں ڈاکٹر بھگوان داس مالی صاحب، اتنا بڑا نام سب کچھ، لیکن وہ کہاں پلے بڑے؟ کبھی چھوٹے بھی ہوں گے، پھر نوجوانی بھی ہوگی، وہ کھیلنے کودنے کے دن کہاں گزرے؟ ہاں بالکل ندیم صاحب، میرا جو بچپن ہے وہ کھپرو شہر میں گزرا، ڈسٹرکٹ سانگڑ میں. اچھا. میں نے میٹرک تک وہاں تعلیم حاصل کی، کھپرو سٹی میں، ہائی اسکول میں میٹرک میں نے وہاں کیا. اس کے بعد جو ہے میں فرسٹ انٹر کے لیے حیدرآباد چلا گیا. ٹھیک. فرسٹ انٹر میں نے گورنمنٹ کالج قاسم آباد میں کی. اچھا. اس کے بعد جو ہے میں نے اپنے جو تعلیم ہے ایم بی بی ایس ڈاکٹری کی وہ اسرا یونیورسٹی سے حاصل کی. اچھا اسرا سے. جب میں نے اسرا یونیورسٹی سے یہ ایم بی بی ایس کی تعلیم حاصل کی، اس کے بعد ایک شوق تھا ڈاکٹر بننے کا، اور ایسا ڈاکٹر بننے کا ایک بچپن سے ہی شوق تھا کہ میں ایسا ڈاکٹر بنوں جسے کوئی مطلب ایمرجنسی ڈیل کرنے کا بہت ہی بڑا شوق ہو. میں دیکھتا تھا بچپن میں یہ ڈاکٹر جا رہے ہیں، ہم خود ہی مطلب ہمارے بڑے وہ دیکھتے تھے جب وہاں ہسپتال میں جاتے تھے کہ فلاں ڈاکٹر جا رہا ہے. تو وہاں سے مجھے شوق ہوا کہ میں بھی ایک ایسا ڈاکٹر بنوں کہ لوگ مجھے کہیں کہ یہ فلاں ڈاکٹر جا رہا ہے. تو اس کے لیے مجھے جدوجہد کرنی تھی، محنت بھی کرنی تھی، اور میرے ماں باپ میرے بھائیوں کی دعائیں بھی میرے ساتھ تھی. تو میں نے وہ شوق اپنا جاری رکھا، اور میں نے وہ شعبہ چنا جس میں بہت زیادہ ایمرجنسی ہو. تو میں نے دل کا شعبہ، جو سب سے نازک شعبہ ہے، وہ چنا. باقی شعبے مجھے ہے تو سب نازک شعبے، مگر ان سب میں سے دل کا شعبہ بہت نازک ہے. ٹھیک ہے. تو مجھے اس میں بڑا شوق تھا کہ میں دل میں کوئی اسپیشلائزیشن کروں، اور اللہ نے میری سن لی اور اللہ نے میری تمنا پوری کی، اور میں نے اسرا یونیورسٹی سے ہی وہ ہارٹ اسپیشلسٹ کی، وہیں سے کی. اور پھر ٹریننگ جو ہے مختلف یونیورسٹی سے لیتا رہا، جیسے میں نے اپولو ہاسپٹل نیو دہلی وہاں سے بھی لی، این آئی سی بی ڈی کراچی سے بھی لی، اسرا یونیورسٹی سے بھی لی، لمس حیدرآباد سے بھی لی، اور اس کے بعد جو جتنے جہاں مواقع ملتے ہیں میں وہ ٹریننگ اور اٹھاتا گیا. جی ہاں. تو اچھا ہارٹ کی طرف جانا کوئی انسپائریشن تھی کسی حوالے سے، کسی شخصیت سے، یا یہ بائی چانس ہوا؟ نہیں، مجھے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ مجھے بچپن سے شوق تھا کہ میں ایسا شعبہ چنوں جو بہت مشکل ہو. لوگ کہیں گے مطلب یہ بہت مشکل شعبہ ہے، اور جو جب میں پیشنٹ ٹھیک کر کے آؤں اور باہر نکلوں تو میری خواہش تھی کہ لوگ کہیں گے یہ فلاں ڈاکٹر جا رہا ہے. تو آج وہی شوق مجھے یہاں لے کے آیا الحمدللہ، اور میری وہ تمنا پوری ہوئی، اور آج یہی مطلب جو میرے دماغ یا دل میں تھا وہی ہو رہا ہے.
और ये शोभा ऐसा है कि हालांकि सारे शोभे इस तरह है, डॉक्टर का जो पेशा है वो वैसे ही ना खुदाई का काम है, लेकिन ऐसा शोभा कि वाकई जो पेशेंट को ठीक करके आप बाहर निकले तो लोग झोलियां भर के आपको बिल्कुल बिल्कुल दुआएं दें, और इन दुआओं का असर है मेरे पे, बहुत बड़ा असर भी है। और आपके लिए ये दुआएं हमने पर्सनली तो की, लेकिन एक आम आदमी को भी हमने देखा आपके लिए दुआएं करता रहा। हाँ बिल्कुल, आपके साथ पिछले दिनों कोई मेरे ख्याल में जी मेरे साथ मेडिकली कोई प्रॉब्लम था, तो उसमें मैं बहुत ही बड़ा कंफ्यूज भी था, परेशान भी था, हालात भी थोड़ा सा वो जुकाम भी होता, आदमी परेशान होता, मेरे साथ तो बहुत बड़ा था, ब्रेन का मसला था। तो अल्लाह हिम्मत दे मेरे भाइयों को, मेरे जो बड़े भाई हैं वो मेरे बाप वाले साहब की जगह पे, तो मुझे पढ़ाया वो उन्होंने, सारी उनकी मेहनत थी, और मुझे डॉक्टर बनाना एक मेरा ख्वाब तो था, उनका भी ख्वाब था। ठीक है, तो वो बहुत अजीम आदमी, मैं उनकी एक सेंटेंस में उसका शुक्रिया अदा नहीं कर सकता। ठीक है, मैं तो ये कहता हूँ कि जो होते हैं कि ऊपर खुदा है और नीचे मेरे लिए वही खुदा है। क्या बात है, क्या बात। तो आज जो मैं हूँ, जो कुछ भी हूँ, मेरे भाई की वजह से हूँ, जिनका नाम डॉक्टर रानूमल है, वो खुद डॉक्टर है। अच्छा, माशाल्लाह। तो जब मेरे साथ ये प्रॉब्लम हुआ, सारी इफर्ट्स उन्होंने ली, और जो डिसीजन शायद मैं ना ले सकता या मेरे वाले साहब होते वो भी ना ले सकते। ठीक, तो उन्होंने बड़ी बुर्दबारी से, बड़ी हिम्मत से वो डिसीजन लिया, और डिसीजन लेना कोई मजाक बात नहीं थी, आसान बात नहीं थी, और जितना बड़ा इशू था, बड़ा बड़ा इशू था। तो उन्होंने अपने दिल पे पत्थर रखे, जो डिसीजन लिया तो मैं समझता हूँ वो बहुत अच्छा लिया, और मुझे तो शायद पता नहीं था, जब मुझे वो लेके जा रहे थे ऑपरेशन थिएटर में, तो मेरे दोस्त, आप जैसे दोस्त बहुत थे मेरे साथ वहाँ, तो वो बताते हैं कि आपके भाई ने जो है 24 घंटे कुछ नहीं खाया, जब तक आप बाहर ना आए, जब तक आपको होश ना आया, पानी तक नहीं पिया। तो ऐसे भाई बहुत ही कम मिलते हैं इस आजकल के जमाने में, जो नफसा नफसी का दौर है, जहाँ बेटा बाप का नहीं है, बाप बेटे का नहीं है, तो इस दौर में ऐसे भाई मिलना, मैं तो समझता फरिश्ता है, एक करिश्मा है, जो दोस्त की शक्ल में भी हो, बिल्कुल बिल्कुल, वालिद की शक्ल में। जी जी बिल्कुल, हमारे एक मेरे अब्बू के एक पुराने दोस्त है सूबेदार मेजर इम्तियाज हुसैन भट्टी साहब, वो बड़ी अच्छी बात करते हैं, वो कहते हैं कि दोस्त अच्छे होते हैं अगर भाइयों जैसे हो, भाइयों जैसे, और भाई अच्छे होते हैं अगर जो दोस्तों जैसे हो। तो वो जो कहावत है ना कि हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है, सही। तो मैं ये कहूंगा कि हमारे इस कामयाब दोस्त के पीछे एक मेरे भाई का हाथ, भाई का हाथ, मेरे बच्चे कोई किसी औरत का हाथ नहीं है, मेरे अपने भाई का हाथ। इस तरह कह सकते हैं, बिल्कुल कह सकते हैं, 100% 200% आप कह सकते हैं। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, आमीन आमीन। हमारी दुआएं, मैंने लोगों से जब आप ठीक नहीं थे, आपकी तबीयत ठीक नहीं थी, जब मुख्तलिफ लोगों से मुलाकात होती थी, तो आपके लिए मैंने देखा कि लोगों के दिल किस तरह धड़कते हैं, और किस तरह बेसाख्तगी से आपके लिए उनके मुंह से दुआएं निकलती हैं और हाथ उठते हैं। ये बड़ी मेहरबानी थी अल्लाह ताला की तरफ से, मेरे पे रहम था, उन लोगों का प्यार था मेरे साथ, और उन लोगों ने मेरे लिए दुआएं की, हाथ उठाए मेरे लिए, ये बहुत बड़ी बात है। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, आमीन आमीन आमीन। सिलसिले चलते रहे। अच्छा, दिल की जब बात आती है तो दिल, बहुत सारे हम जमरों में हम दिल की बात करते हैं, तो ये दिल है जो आपको मेडिकल की फील्ड में हार्ट स्पेशलिस्ट वाले रास्ते पर ले गया और यहाँ पहुंचे, इस दिल ने जिंदगी में नौजवानी में कहीं कोई हरकत की, कोई काम किया आपको कहीं? हाँ लाजमी है, जवानी तो दीवानी होती है। आप अब भी जवान है तो अभी तो सही बात है आपकी, मगर वो जो बचपन था हमारा, अब तो प्रोफेशनल हो गए, लाजमी हरकतें तो की होंगी, और उस बचपन से गुजरे हैं, उस हरकतों से गुजरे हैं। मैं आपको बात बताऊं, मेरे दो ही शौक थे, एक तो डॉक्टर बनना, डॉक्टर भी ऐसा बनना कि मतलब जैसे मैंने आपको बताया इमरजेंसी वाला, जिसे एक शौक था, और दूसरा एक्टर बनना। अच्छा, एक्टर तो ना बन सका, मगर ये कि अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर बन गया। अच्छा, एक्टिंग एक ऐसी चीज है हर बंदे की कहीं ना ये थोड़ी बहुत कोशिश होती है, अगर आप राह चलते हुए बंदे से पूछेंगे ना कि वो भले उस फील्ड का ना हो कि एक्टर, वो सही बोले कहाँ। और आपका तो खैर, वो तो मेरे ऐसा बंदा भी रास्ते में खड़ा होकर बोलेगा मैं एक्टर बनना चाहता हूँ, लेकिन आपकी तो कहता फिगर भी माशाल्लाह ऐसी, आप एक्टिंग की तरफ चले जाते हैं। वो जैसे मैंने बताया कि मतलब एक तो शौक था एक्टिंग का, फिर वो हमारे जो जितने भी मतलब हम 6 भाई हैं माशाल्लाह, जिसमें तो हम 3 डॉक्टर हैं, उनको देख के भी शौक होता था। जैसे मेरे भाई, जैसे मैंने बताया डॉक्टर रानूमल है, बहुत एनर्जेटिक हैं, अभी भी जो हैं वो माशाल्लाह अपना टाइम पे काम करते हैं, और उनको देख के मुझे शौक हुआ, वो मेरे इंस्पिरेशन है। मैं जो भी मतलब काम करता हूँ उनको देख के, उनको मद्देनजर देख के वो करता हूँ, उनसे बड़ा मैं इंस्पायर था कि भाई
ये काम कर रहे हैं इतनी एनर्जेटिक से, तो मुझे भी ये करना चाहिए। तो वहाँ से मुझे डॉक्टरी का शौक भी हुआ, मतलब वो शौक जो था एक्टिंग वाला, क्योंकि एक्टिंग हमारे पास उस तरह, अब तो चैनल आए तो चैनल सब बना है मुझे आऊंगा, लेकिन इस तरह नहीं हो सकता कि उसको प्रोफेशन बना। हाँ, प्रोफेशनल फिर हमारे आपका ये सिलसिला आप उस पर गालिब आ गया। जी हाँ, डॉक्टर बन, बिल्कुल बिल्कुल नहीं, ये ज्यादा तो आप बेहतर समझते हैं कि ये फैसला। देखिए, इस उम्र में फिर वो मैट्रिक के बाद या इंटर के बाद जो है वो भाइयों ने मुझ पर मेहनत की कि आपको पढ़ना है, तो ये भी था कि भाई पढ़ना है, उनका भी शौक था कि डॉक्टर बने, मेरा भी शौक था कि डॉक्टर बनूं। ठीक है, तो देखें आजकल के दौर में भाई या बाप बेटे पे मतलब जो खर्चा करता है वो भी गिनवाता है कि मैंने तुम पे इतना खर्चा किया है, मैंने तुम पे इतना एहसान किया है। ये तो मेरे भाई ऐसे हैं कि मुझे मतलब जैसे इसरा यूनिवर्सिटी वो तो सेल्फ पे, तो सेल्फ पे पढ़ाना बहुत बड़ी बात है, अपनी जेब से अपनी मेहनत से कमाया हुआ पैसा निकालना दूसरे पे लगाना, उसके लिए दिल चाहिए, बड़ा दिल चाहिए। ठीक है, जो अल्लाह ताला ने, हाँ बिल्कुल बिल्कुल माशाल्लाह, ये तो दिल के बड़े सखी हैं और मुझ पर खर्चा किया। फिर जब मैंने वो अपना 5 साल की वो जो है कंप्लीट कर ली, उसके बाद मुझे एक जमीर होता है कि यार बहुत पढ़ लिया, अभी घर वालों पे बोझ बहुत हूँ, अब मुझे कमाना चाहिए। ठीक है, तो मैंने सोचा कि कोई मुझे जॉब मिले, फिर उस काम में लगा रहा कि कहीं मुझे जॉब मिले, मगर भाई का इंटरेस्ट ये था कि तुम पढ़ाई करो, मैं बैठा हूँ ना, ठीक है आप पढ़ाई करो, जितना पैसे चाहिए मैं आपको दूंगा। मगर एक वो जहन में एक जमीर गवारा नहीं कर रहा था कि यार अब बड़ा हो गया हूँ, अब मुझे कमाना चाहिए। तो पीपीएचए में प्राइवेट जो एनजीओ है उसमें जॉब मिल गई, मैंने जॉब ले ली और 5-6 महीने जॉब की। तो फिर मुझे भाई ने कहा कि तुम यार सिर्फ एमबीबीएस सही नहीं है, आप कोई स्पेशल करो। ठीक है, तो मेरा शौक भी था, तो भाई ने वो जॉब मुझे छुड़वाई। अच्छा, हाँ, पढ़ने के लिए आगे पढ़ो। अच्छा, वो जॉब छुड़वाई, मुझसे बोला कि आप करो जो पढ़ना चाहते हो पढ़ो। फिर अल्हम्दुलिल्लाह वो शौक भी पूरा हुआ, हार्ट में स्पेशलाइजेशन भी की। उसके बाद जैसे मैंने वो कोर्स खत्म किया, उसके बाद मुझे गवर्नमेंट जॉब मिली। ठीक, फिर भी कहा कि आप ये भी जॉब छोड़ो, जाके पढ़ो भी। अच्छा, तो मैंने बोला अब बहुत हो गया, अब ये जितना पढ़ना था पढ़ लिया, अब मुझे ये जो जॉब है वो करने दें, वरना उनका इरादा था कि और भी पढ़ें। तो पढ़ने की कोई हद नहीं है, आप जितना पढ़े उतना कम है। ठीक है, आगे भी जैसे स्पेशलाइजेशन होते रहे, FCPS, उसके बाद छोटे छोटे कोर्सेज और ये सारे होते रहे। तो अलहमदुल्ला फिर जैसे मुझे जॉब मिल गई, फिर जॉब में एंटर हो गया। ठीक, अभी मुझे रिस्ट्रिक्शन नहीं है, अभी भी मैं अगर ये जॉब छोड़ना चाहूँ पढ़ना चाहूँ तो मुझे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं, कोई रिस्ट्रिक्शन। तो कितना अच्छा गवर्नमेंट जॉब को मैं आपको होगा? 2013 में मैंने जैसे ही वो कंप्लीट किया हार्ट जो का कोर्स, उसके बाद कॉल आई मुझे कहीं से कि आप कार्डियोलॉजिस्ट है। मैंने बोला जी हाँ, कि आपके लिए एक जॉब है करेंगे? मैंने बोला जी बिस्मिल्लाह बिल्कुल जरूर करूंगा। वो कॉल थी डॉक्टर मजीद छुट्टो साहब की। अच्छा, तो बोला आप कल आ जाए डॉक्यूमेंट्स लेके, और शरदपुर मेरे लिए नया था, मैं कभी आया नहीं था। ठीक, आपका इंटरव्यू है, कल ही इंटरव्यू है शरदपुर डिस्ट्रिक्ट सांगर कभी मेरा यहाँ आना नहीं होता, ना ही कोई रिश्तेदार है। तो मैं एकदम से हैरान हो गया कि भाई एकदम से कैसे इंटरव्यू। बोला आप आ जाए कल, आपका कल इंटरव्यू है। ठीक है, बिस्मिल्लाह की और अल्लाह का नाम लेके दूसरे दिन आ गए। यहाँ मैडम मरियम मजीद छुट्टो साहिबा थी जब MS हमारी, तो उनके पास गए, उन्होंने हमारा इंटरव्यू लिया, अलहमदुल्ला सिलेक्ट हो गए। उसके बाद जो है 4 साल जो मैंने कॉन्ट्रैक्ट बेस पे 18 ग्रेड में एज ए कार्डियोलॉजिस्ट काम किया यहाँ CC में, और सर्विस प्रोवाइड की आपके शरदपुर को। उसके बाद कमीशन आई 2017 में, फिर वो क्लियर की, तो फिर मैं कमीशन क्लियर करके अभी गवर्नमेंट जॉब में, पोस्टिंग मेरी यही है सिम्स शरदपुर में। अच्छा, ठीक है, और जिंदगी में इसके अलावा अपने जॉब के अलावा और क्या क्या शौक रहे, कहाँ कहाँ वक्त गुजारा, कोई बचपन की यादें? हाँ, बचपन में तो मतलब बचपन तो सबका यादगार होता है, बड़ा अच्छा होता है। मेरा जो है एक तो शौक दोस्तों के साथ घूमने का था, फिल्में देखने जैसे करते हैं बचपन में सब, मतलब डॉक्टर भगवान दास साहब जो हैं वो बचपन में या लड़कपन में या फिर नौजवानी में या फिर कॉलेज लाइफ में, उस टाइम में कुछ शरारती भी थे या बस? सर मैं शरारती अभी भी हूँ। अच्छा, अभी भी, अभी भी दोस्तों में बैठता हूँ तो सबसे ज्यादा शरारत मैं ही करता हूँ। अच्छा, तो जब मैं दोस्तों के साथ बैठता हूँ तो फिर मैं भूल जाता हूँ कि मैं डॉक्टर हूँ। ठीक है, फिर वही बचपन की यादें, वही मश्किलियाँ, वही हंसी मजाक, तो फिर उसमें घुल मिल जाते हैं।
फिर जब प्रोफेशनल होते फिर प्रोफेशन में आ जाते। अच्छा, इसमें कभी कभी इस तरह भी होता है ना कि हम लोग अपने प्रोफेशन की जो हमारे पास स्टैंप होती है, हमारे पास आमतौर पर देखा गया है कि जिस आदमी पे जो स्टैंप लगी हुई है वो उससे बाहर निकलने को एक समझता है, और दोस्तों में भी वो बड़ा। हाँ, बिल्कुल, वो बिल्कुल। और फिर कुछ लोग भी इस तरह के होते हैं कि अगर आप वो प्रोफेशन का भरम ना रखें अपनी पर्सनालिटी के अंदर, तो वो भी यार ये तो कोई तरह, ये भी चीजें देखने को मिलती होंगी। सही सही, बिल्कुल, ये बिल्कुल ऐसा ही है। वो जब मैं अपने जो क्लोज दोस्त है मेरे, उनके साथ जब भी मैं मतलब एक गैदरिंग रखता हूँ, और हफ्ते में एक दो बार रखता ही हूँ, क्योंकि वो आदमी फिर प्रोफेशन से थोड़ा सा देख जरूरी भी है। हाँ, जरूरी भी, फ्रेश हो जाता है। हाँ। तो उनमें से मेरे एक दोस्त है, वो बोलते हैं यार कभी कभार हमें शौक था तुम डॉक्टर भी हो या नहीं हो, तो इतनी हम शरारत करते हैं, तो वही पुरानी शरारतें, फिर वो मैं भूल जाता हूँ कि मैं कोई डॉक्टर हूँ। ठीक है, तो नदीम साहब ऐसे होना चाहिए, होना चाहिए आपको फ्रेश करने के लिए। आपकी बात सही है, कोई कुछ डॉक्टर ऐसे भी हैं, या कोई ऐसी स्टेम लग जाती है कि मैं डॉक्टर बन गया हूँ, 18 ग्रेड का हूँ, तो मैं ये हरकत करूंगा तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा, लोग क्या कहेंगे, मैं ठेले पे खड़ा नहीं हो सकता, मैं आम लोगों की तरह चल नहीं सकता, ये आपका जो स्टेटस को एक जो, हाँ वो फिर एब समझते हैं। बिल्कुल ऐसा है, लोग हैं करने वाले, उसमें अपनी जिंदगी मुश्किल में ज्यादा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अगर आप 24 घंटे अपनी फील्ड का स्टैंप अपने ऊपर लगा के चलेंगे, हाँ, तो वो आप बड़ी अजीब जिंदगी, बिल्कुल, वो फिर रिस्ट्रिक्ट हो जाएगा ना। मैं तो सोचता हूँ कि लोग ये करते क्यों, क्योंकि आप जो है वो तो आप हैं। बिल्कुल, वो तो स्टैंप आपके ऊपर से कोई उतार नहीं सकता, किसको दिखाना है, किसको दिखाना, क्या करना है, क्या तो आपने अपनी जिंदगी जीनी है, अपने स्टाइल से जिए जैसे आपको अच्छा लगता है, जैसे मैं जीता हूँ। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, आपसे अभी हम पर्सनल बात भी हो गई एक अवसर, मैं चाहूंगा कि आप आए हैं तो हम आपके आने का कुछ फायदा लें, हमारे लोग जो आपको हमें देख रहे हैं उनको कुछ आपसे इस्तफादा हम लेना चाहेंगे। और मुझे थोड़ा सा ये बताइएगा कि एक तो एक पेशेंट है हार्ट का, वो अपनी जगह एक पैसे वाला पेशेंट है और वो कहीं भी जा सकता है किस तरह भी, हमारे माशरे में बेशतर लोग गरीब हैं, और आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जो आप भी कर रहे हैं, प्राइवेट भी आपने जी जी बिल्कुल, किस तरह उनको आप ट्रीट करते हैं, या वो किस तरह वो कर पाएंगे उस तरह, क्या वो सरवाइव उस तरह कर जाएंगे इस माशरे में जिस तरह एक अमीर आदमी कर सकता है, या आया गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में इतनी सहूलियत मौजूद है, क्योंकि आप सिस्टम का ऐसा है, बता सकते हैं। हाँ, बहुत अच्छा सवाल किया नजीम साहब आपने, क्योंकि पेशेंट हमारे लिए तो एक ही था, पेशेंट पेशेंट होता है, वो चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो। पहले कहते थे कि ये दिल की बीमारी अमीरों में होती है, मगर ऐसा नहीं है, अब गरीबों पे होती है, ज्यादा गरीबों में हो रही है। ठीक, तो हम डील तो उसको एक तरीके से ही करते हैं, पेशेंट हमारे लिए ना अमीर है ना गरीब है, पेशेंट पेशेंट है। ठीक है, तो वो दिल का पेशेंट है तो दिल का पेशेंट है, हम उस तरीके से डील करते हैं, चाहे वो अमीर हो चाहे गरीब, कोई तब्दील नहीं है। ठीक है, तो जो हम अमीर को दवाई देते हैं वही गरीब को भी देते हैं। दूसरी बात ये है कि आपने कहा गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ये सहूलत है या नहीं है, हमारे पास अलहमदिल्ला यहाँ जो आपका जो शदादपुर है, सिम्स शदादपुर में, इसमें बहुत अच्छी सहूलत है, हमारे पास सीसीयू है, एसी वार्ड है, वहाँ पेशेंट को रखते हैं, अक्यूट जो एमआई आता है, अटैक आता है, उसको पहले इंजेक्शन लगाते थे, वो इमरजेंसी में हम इंजेक्शन लगाते थे, यहाँ एडमिट भी करते थे, और फिर एंजियोग्राफी एंजियोप्लास्टी के लिए फिर भेजते थे हैदराबाद या कराची। मगर अब सिंध गवर्नमेंट ने जो ये एनआईसीयूडी शुरू किया है उसमें अलहमदिल्ला जो ये प्राइमरी पीसीआई कर रहे हैं, ये बहुत अच्छा उन्होंने एकदम लिया है, जैसे ही हमारे पास अक्यूट एमआई का पेशेंट आता है तो उसको लोडिंग डोज देके उसको फर्स्ट एड देके फिर हम रेफर कर देते हैं कि आप नजदीक के लिए अस्पताल में चले जाएं, ताकि आपकी एंजियोग्राफी हो जाए और साथ में अगर एंजियोप्लास्टी की जरूरत है वो भी साथ में हो जाए। अच्छा, अक्यूट, माफ कीजिए, अक्यूट एमआई, अक्यूट जो अभी अभी उनको अटैक हुआ हो, अटैक एक घंटे के अंदर अंदर हुआ, उसे हम अक्यूट बोलते हैं। ठीक है, तो उनको मतलब वो चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, उनकी इलाज तो एक ही है, तो उनको हम भेज देते हैं हैदराबाद या नजदीकी अस्पताल या नवाबशाह, तो उनकी उसी टाइम बर वक्त जो है एंजियोग्राफी भी हो जाती है, कहीं ब्लॉक जो होती है उसको खोल देते हैं, उसे एंजियोप्लास्टी कहते हैं, तो उनकी जान बच जाती है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, थोड़ा ये बताइएगा कि आजकल हार्ट का बहुत ज्यादा, इससे बचा कैसे जा सकता है, देखें हार्ट का चीजों का ख्याल किया जाए। जी हाँ, आपने सही कहा कि आजकल जो हार्ट के इशू है बहुत ज्यादा है, और ज्यादा करके हमारे यंग जवान जवान जी बिल्कुल उनमें हो रहा है, उनकी नतीजा में बताऊंगा कि मोस्टली जो है वो लाइफ स्टाइल है, लाइफ स्टाइल वॉक करते नहीं है, और हमारे खाने ऐसे हैं, हर खाना मिलावट वाला,
और होटलिंग ज्यादा है, ठीक है, और ऑयल का इस्तेमाल ज्यादा है, नमक का इस्तेमाल ज्यादा है, तो उनमें ये कि जितना मैं तो ये बोलता हूँ पेशेंट को, जितना आप खाते हो उतना यूटिलाइज भी करो, जितनी कैलोरीज आप ले रहे हो उनको बर्न भी करो, बर्न करो, ठीक है। हम ये करते हैं कि जितनी कैलोरीज ले लेते हैं, ज्यादा ले लेते हैं, फिर बर्न नहीं करते, चलते नहीं, वॉक नहीं करते, फिर वहां से फिर दिल की बीमारियां शुरू होना शुरू हो जाती हैं, ब्लड प्रेशर बढ़ना, दिल की बीमारियां, और खास करके ये यंगस्टर जो स्मोकिंग करते हैं या अल्कोहल यूज करते हैं या होटलिंग करते हैं, वॉक नहीं करते, बिल्कुल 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 100% मेन रीजन यही है। जी हाँ बिल्कुल। अच्छा, यानी कि हम ये कहेंगे रूटीन का सेट ना होना, खाना पीना सेट ना होना। जी हाँ बिल्कुल, मैं तो उनको कहता हूँ लाइफ स्टाइल अपना चेंज करें, सुबह सुबह वॉक करें, आधा घंटा डेली वॉक करें, नमाज पढ़ के आप वॉक पे चले जाएं, फिर आके आप नाश्ता करें, नाश्ता अच्छा कर लें, दोपहर का खाना कम करें, रात का खाना और भी कम करें, ठीक है, ठीक है ना, तो उससे ये कि आपकी सेहत बनी रहेगी। अब ये कि हम नाश्ता करते नहीं है, दोपहर का खाना पेट भर के खा लिया, रात का खाना उससे भी पेट भर के खा लिया, और होटल हमारे पास के रात का खाना तो ज्यादा अच्छा बनेगा, ज्यादा अच्छा बनेगा, और रात का खाना खा के सोना ही है, फिर वहां से फिर बीमारी जन्म लेती है, ठीक है, तो वो कोलेस्ट्रॉल हमारे शरीरों में जम जाता है, ठीक, और खास करके जो है आप इससे लेना, पुराने जमाने में लोग जो होते थे कितना काम करते थे, मक्खन भी खाते थे, असली घी भी खाते थे, उनको क्यों नहीं होता, वो चलते थे, वो यूटिलाइज करते थे, वही बर्न भी आप ले रहे थे। जी हाँ, मैं तो ऐसी मिसाल देता हूँ कि भाई एक गाड़ी है, उसमें पेट्रोल डालोगे, उसको चलाओगे नहीं तो पेट्रोल कैसे खत्म होगा, ठीक बात, उसमें डाले जा रहे हो डेली एक लीटर डाले जा रहे हो, गाड़ी एक जगह खड़ी है तो क्या होगा, टैंकी फुल हो जाएगी ना, फटेगी, तो आपने दो लीटर डाले उसको पहले कंज्यूम तो करो, उसको खत्म तो करो, ठीक है, पहले जमाने में ये होता था, ठीक है, चलते थे, काम करते थे, बिल्कुल, खाना भी खाते थे, चलते भी थे, अपनी कैलोरीज बर्न करते थे, बर्न करते थे, आजकल हम नहीं करते, हम खाना ज्यादा खाते हैं, कैलोरीज अपनी बर्न नहीं करते, बिल्कुल, और उसका मेन सबब ये है कि हमारे पास इतनी वो सहूलियत आ गई है, इंटरनेट मोबाइल आसाइशों से भरी, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, तो हर चीज, हम तो ये है कि यहाँ से कोई गुजरे हमें पानी पिलाए, इसी आश्रय में बैठे होते हैं क्योंकि यहाँ से गुजरे कोई हमें पानी पिलाए, बिल्कुल, पानी के लिए भी नहीं उठते, बिल्कुल, तो वो कहाँ इतना कर सकेंगे, नहीं बिल्कुल ठीक है, ये बात ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, हमें कुछ हाई ब्लड प्रेशर के हवाले से बताएं, कोई रेंज बता रहा होता है, कोई रेंज बता रहा होता है कि ये नॉर्मल है, आज आप हैं तो हम ये फायदा लेना चाहेंगे, आप हमें क्लियरली बताएं कि इसकी नॉर्मल रेंज क्या है और इसकी कौन सी रेंज ऐसी है जिसमें आप घर पे ट्रीटमेंट कर लें तो ठीक है, या क्या पोजिशन हो कि आपको फिर डॉक्टर के पास जाना लाजमी है। बिल्कुल सही कहा, ये बहुत मतलब कॉमन इशू है ब्लड प्रेशर का बढ़ना, अंग्रेज तो हैं वो रिसर्च करते रहते हैं कि एक साल ये बताया ये इसकी रेंज नॉर्मल ही है, दूसरे साल या दो साल के बाद वो फिर चेंज करते थे, वो मुख्तलिफ रिसर्च करते थे, हम उनके उस हिसाब से चलते रहते हैं। पहले इन्होंने बताया कि एक यंग एज में जिसकी एज मतलब लेस देन 50 है उसका बीपी होना चाहिए लेस देन मतलब हम सिस्टोलिक ऊपर वाले को कहते हैं और डायस्टोलिक नीचे वाले को कहते हैं, सिस्टोलिक ऊपर वाला बीपी 140 होना चाहिए और नीचे वाला जो डायस्टोलिक है वो 90 तक होना चाहिए, इतनी रेंज है तो भी वो ठीक है। पर अब न्यू रिसर्च जो आई है वो ओवरऑल सबको कट करके ये कह रहे हैं कि 120 ऊपर वाला सिस्टोलिक और 80 डायस्टोलिक नीचे वाला इससे नीचे होना चाहिए, मगर ये कि 120 ऊपर वाला और 120 से लेके 140 तक ऊपर वाला और 80 से लेके 90 तक नीचे वाला डायस्टोलिक इसकी रेंज है, ये प्री हाइपरटेंसिव है। अच्छा, तो इसमें हम कोई दवाई यूज नहीं करते, उमूमन जो यंग पेशेंट होते हैं उसे हम पहले डाइट रिस्ट्रिक्शन लाइफ स्टाइल चेंजेस 2 से 3 महीने ऐसे चलाते हैं उनको, ठीक है, तो वो उनमें सेट हो जाते हैं, उसमें दवाई देने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि दवाई एक मतलब आपने शुरू कर दी फिर तो सारी जिंदगी खानी पड़ेगी, तो हम कहते हैं डॉक्टरों को भी कहते हैं समझाते हैं कि भाई एकदम से आप जल्दी ना करें दवाई चलाने में, थोड़ा सा ये हो सकता है कि आपके पास पेशेंट आया हो इस हालात में आया हो कि वो कोई टेंशन में हो, किसी लड़के आया हो, मुख्तलिफ रीजन हो सकते हैं, आप अपना ब्लड प्रेशर तब चेक करवाएं जब आपके साथ कोई मसला नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, नॉर्मल रेंज में नॉर्मल हालात में आप चेक करवाएं, दोनों हाथों में चेक करवाएं, ऊपर वाला 140 से ऊपर जाता है और 90 वाला डायस्टोलिक नीचे वाला 90 से ऊपर जाता है, तो आपको डॉक्टर समझ, वो भी एक रीडिंग में नहीं,
कि हमने ले लिया एक रीडिंग आगे हम दवाई शुरू कर दे, ऐसा नहीं है। हम दो तीन रीडिंग लेंगे और मुख्तलिफ रीडिंग में बढ़ा हुआ आ रहा है तो फिर वो लो डोज से डॉक्टर जो है समझेगा तो वो दवाई उसकी शुरू करेगा। ठीक है, हमारे पास क्या होता है कि वो सेल्फ मेडिकेशन ले रहे होते हैं, अम्मा ले रही हो तो मेरा बीबी बढ़ा मैंने ले ली, कभी कभार सुबह ले ली शाम को भी ले ली, तो ये मैं इनको समझाता रहता हूँ कि ये दवाई आपको ऐसे नहीं लेनी चाहिए, आप अपने डॉक्टर से मिले, बीपी बढ़ा हुआ है कोई बात नहीं, आप अपने डॉक्टर जैसे बोलते हैं वो करें और अपने नॉर्मल हालात में फिर दोबारा चेक करवाएं और उसके बाद अगर डायग्नोस डॉक्टर साहब आपके करते हैं और दवाई तजवीज करते हैं, एक मरतब आप डायग्नोस हो गए और डॉक्टर साहब ने आपको तजवीज कर दी हाई ब्लड प्रेशर की दवाई, फिर आपने खानी है फिर सारी उम्र खानी है। लोग क्या करते हैं, पहले वो स्टार्ट करने में भी जल्दी करते हैं फिर रोक देते हैं, अच्छा फिर उसे नुकसान आता होते हैं। अच्छा, इससे बेहतर ये है कि आप जो है ना लाइफ स्टाइल चेंज करें। बिल्कुल लाइफ स्टाइल चेंज करें, अपना बिल्कुल लाइफ स्टाइल चेंज करें, खाने पीने में एहतियात बरतें, बिल्कुल फर्क पड़ेगा, बिल्कुल पड़ेगा। हम इसको गाइडलाइन तो ये बोलती है कि आप 5 से 6 मिनट तक इसको चलाओ ऐसे। अच्छा जी हाँ, और इसमें सेट हो जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बाहर लोगों में इतनी वो सबर भी नहीं है ना कि अभी हाई, माफ कीजिएगा, हाई ब्लड प्रेशर की कौन सी कंडीशन ऐसी है जिसमें लाजमी है कि डॉक्टर के पास जाए। जी हाँ, देखें ब्लड प्रेशर बढ़ा होता है, आपने चेक कर लिया, आपके साथ कोई प्रॉब्लम नहीं, बीपी बढ़ा है कोई बात नहीं, आप उसको पैनिक ना हो, कोई परेशान ना हो, मगर कुछ कंडीशन ऐसी होती है ब्लड प्रेशर के साथ बढ़ी हुई, आपका सांस फूल रहा हो, ठीक है, आपको पसीना आ रहा हो, आपको सीने में दर्द हो, पूरे सीने में कंधों में दर्द हो और ये गले तक जा रहा हो, और हाई ब्लड प्रेशर के साथ आपके जो जिस्म का कोई हिस्सा कमजोर फील हो रहा हो, ऐसी कोई कंडीशन हो तो आपको फौरन अस्पताल जाना चाहिए। ठीक है। अच्छा, इसमें फिर खर्चे आते हैं फालिज के? जी हाँ, जैसे मैंने बताया कि हाई ब्लड प्रेशर के साथ आपका सांस फूल रहा है, हो सकता है कि आपको दिल की वजह से दिल फेल हो, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है जिसे हम अक्यूट पल्मोनरी एडिमा कहते हैं, और हाई ब्लड प्रेशर के साथ आपको सीने में दर्द हो सकता है, आपको अक्यूट MI हो, अटैक हो रहा हो सकता है, लाजमी नहीं हो, मुमकिन आते हैं, और हो सकता है कि हाई ब्लड प्रेशर के साथ आपके जो किसी जिस्म का हिस्सा कमजोर है आपको फालिज हो रहा हो, तो बर वक्त आपने अपनी मेडिकेशन नहीं करनी, आपने फौरन अस्पताल जाना है, अपने डॉक्टर से रिजू करना है, उनको दिखाना है, ठीक, डॉक्टर जो बेहतर समझेंगे वही करेंगे। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा, हमारे पास नादान पेशेंट बहुत ज्यादा है, ब्लड प्रेशर के पेशेंट डायग्नोज हो गया कि ये पेशेंट है, या एंजियोप्लास्टी करवा के आ गए, हार्ट के पेशेंट है, सब कुछ करवा के इस प्रोसेस से भी गुजर के भी आ गए, तय हो गया कि ये पेशेंट है, अब इन्होंने दवाई खानी है, फिर भी लोग दवाई छोड़ देते हैं, इनके साथ क्या किया जाए और इनका क्या मामला है फ्यूचर? हाँ, इनके साथ देखे, इनको एक तो मैं इनको यही बोलता हूँ कि अवेयरनेस नहीं है, इनको हमें चाहिए, डॉक्टरों को चाहिए कि ये अवेयरनेस का प्रोग्राम शुरू करें, इनको आगाही दे। देखें, मैंने जैसे आपको बताया कि ब्लड प्रेशर आपको डायग्नोज हो गया, डॉक्टर साहब ने आपको डायग्नोज कर दिया कि आप हाइपरटेंसिव हो, आपको मेडिसिन लेनी है, तो आपने मेडिसिन हर हाल में लेनी है, फिर आपने नहीं छोड़नी। मैं उनको बोलता हूँ कि एक भाई आदमी बोलता है कि मेरे पास इतने पैसे हैं कि मैं खाना रोटी आटा लूं या दवाई लूं, मैं बोलता हूँ दवाई लूं, ठीक है, आटा इतना जरूरी नहीं जितनी दवाई जरूरी है, आप दवा, हाँ बिल्कुल, आप अपाहिज हो गए तो फिर सारी उम्र के लिए ना, फिर आप कुछ नहीं कर सकते, तो दवाई इतनी जरूरी होती है, आपको लेबल हो गए हो, हाइपरटेंसिव डॉक्टर साहब ने डायग्नोज कर लिया है, तो फिर दवाई आपने सारी उम्र खानी है और पाबंदी से खानी है। लोग क्या करते हैं, आपकी बात सही है, लोग क्या करते हैं कि वो दवाई छोड़ देते हैं, फिर बोलते हैं वो चेक करवाते रहते हैं, हमारा बीपी तो सही है, बीपी आपका सही रहेगा, नहीं बढ़ेगा, 1 महीना नहीं बढ़ेगा, 6 महीने नहीं बढ़ेगा, 1 साल नहीं बढ़ेगा, 2 साल नहीं बढ़ेगा, कब तक, मतलब ये कि बढ़ेगा तो फिर ये आपको या तो फालिज करवा देगा या फिर आपको अटैक करवा देगा, तो उसमें नुकसान अक्सर ऐसा हमने देखा भी है, हम एजुकेट भी करते हैं, ये हमने सेशन भी रखे हैं, लोगों में अवेयरनेस दें, मगर लोग क्या करते हैं कि बीपी चेक करवा के दवाई आपने क्यों छोड़ी, वो सर फलाने का कि आप आदि हो, है ना, खाना खाने के, हाँ बिल्कुल, क्या क्या आप कर रहे हैं, ये आदत भी अच्छी है, आपकी जान बचाती है, ये आपकी आदत अच्छी है, नमाज पढ़ना एक आदत है, बहुत अच्छी आदत है, खाना खाना आदत है, अच्छी आदत है, किसी आदत से मिलना ये भी आदत है, अच्छी आदत है, तो ये भी उन आदतों में शुमार होती है, ये भी अच्छी आदत है, आपकी जान बचाती है, बिल्कुल, तो दवाई आपने एक मरतबा शुरू कर दी तो फिर आप बराए मेहरबानी आप दवाई अपनी बंद ना करें, डॉक्टर के, हाँ ये कि उसके साइड इफेक्ट्स होते हैं जो आपको तकलीफ दे रही है, आपने डॉक्टर से रिजू करें कि मुझे ये दवाई ये तकलीफ दे रही है, मैं क्या करूं, आप फौरन से बंद ना करें या डॉक्टर के आने का वेट ना करें, और ये कि मैं डॉक्टर को फलां दिन दिखाऊंगा जब तक मैं दवाई नहीं खाता, ऐसा भी ना करें,
तो जब तक आपको डॉक्टर मिले या कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप फौरन अपने डॉक्टर से मिले और कहेंगे उसके बाद जो डॉक्टर कहता है वो बिल्कुल बिल्कुल इसमें लापरवाही ना करें। या उमूमन हमारे पास वो जवाब आते हैं कि डॉक्टर साहब मैं दवाई छोड़ के देखूं क्या होता है। अच्छा हाँ ऐसा भी होता है कि दवाई छोड़ के देखो। छोड़ के क्यों देखोगे भाई, डॉक्टर साहब मेरा बीपी तो बढ़ ही नहीं रहा है। मैंने वही कहा भाई आपका बीपी नहीं बढ़ेगा, आपकी शरण है जो दवाई पे हिल गया। एक जब प्रेशर बढ़ेगा तो वो आपको नुकसान देगा, बड़े नुकसान से बचने के लिए दवाई आपने खानी है और हर हाल में खानी है और कम्प्रोमाइज नहीं है, कम्प्रोमाइज नहीं है। और मैं पता नहीं क्यों लोग इस तरह के करते हैं हरकत। सरकार आपकी जिंदगी सिर्फ आपकी तो नहीं है ना? जी हाँ, आपके पीछे आपका पूरा खानदान है, आपके बच्चे लोग आपसे जुड़े हुए हैं। बिल्कुल जुड़े हुए हैं। तो अजीब एक सिलसिला है, लेकिन मैं समझता हूँ कि आज आपने ये भी सही कहा कि एंजियोप्लास्टी करवा के आते हैं तो उसके बाद लोग सोचते हैं बस हमने वो सब कुछ कर लिया, अब सब नया है और अब दवाई ववाई की जरूरत नहीं है। हालांकि एंजियोप्लास्टी के बाद आपने बहुत एहतियात करनी है, खाने पीने में एहतियात करनी है, आपने दवाई की पाबंदी करनी है। स्पेशली एंजियोप्लास्टी वाले दोस्त सुन लें, डॉक्टर साहब जो कह रहे हैं आपने वाक करनी है, आपने दवाई प्रॉपर टाइम पे लेनी है। आपको अगर शुगर है तो आपकी शुगर कंट्रोल होनी चाहिए। तो लोग ना दवाई लेते हैं ना शुगर का, वो खाना पीने में कोई एहतियात नहीं पड़ते, मतलब जैसे आया वैसे खाते हैं, मेडिसिन भी नहीं लेते। वो ये समझते हैं कि हमने एंजियोप्लास्टी करवा ली अब सही है, सब कुछ हो गया, और दवा के सिगरेट भी पी रहे होते हैं। हालांकि बदपरहेजी करने से, दवाई छोड़ने से और सिगरेट पीने से जो आपके अंदर एंजियोप्लास्टी में एक छल्ला लगता है, छल्ला जो लगा हुआ है वो बंद हो जाता है। अच्छा हाँ, और ये उनको समझ ही नहीं होती। हालांकि जब एंजियोप्लास्टी कर रहे होते हैं उस वक्त उनको एजुकेट करते हैं डॉक्टर। अच्छा। जो भी करते हैं वो बताते हैं, बताते हैं बिल्कुल, बताते हैं हर चीज बताते हैं, मगर वो पता नहीं क्यों ठीक हो जाते हैं तो बोलते हैं बस बोल दो। हाँ फिर भूल जाते हैं ना कि हम वो कभी बीमार भी हुए थे। तो ये आगे चल के आपकी दवाई तो कम हो जाएगी, अगर आप रेगुलर रहोगे परहेज करोगे तो कम हो सकती है, बंद तो नहीं हो सकती। और आप एकदम से हाँ बिल्कुल होगी। और या ऐसे है कि वो जिसने बाईपास करवाया है, केबीज करवाया है, वो भी दवाई छोड़ देते हैं, हमने बाईपास करवा लिया अब तो सही है, अब कोई बीमारी नहीं है। बिल्कुल कोई बीमारी नहीं है, मगर दवाई तो आपने खानी है। नहीं वो कबूतर की आंख बंद कर लेने से बिल्ली चली तो हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल ऐसी है जो चीज़ है वो तो है। ये असल में क्या है, आपने आपको धोखा दे रहे हैं, अपने आपको धोखा। और आप वाली बात कि आप अकेले नहीं हो, आपके पीछे पूरी फैमिली है आपकी, सोचना चाहिए। आपको कुछ हो गया तो आपकी पूरी फैमिली सफर करती है आपके पीछे, तो बहुत सी उम्मीदें आपसे जुड़ी हुई होती हैं। तो मैं तो यही उनको हाँ बिल्कुल, बहुत सारी जिंदगियां जुड़ी होती है। तो ना मतलब ये कि अपना ख्याल रखें, अपने बच्चों का भी ख्याल रखें, जो भी आपसे लोग जुड़े हुए हैं उन सब का ख्याल रखें, अपने लिए ना सही उनके उनके लिए ख्याल रखें, बिल्कुल रखें। अच्छा डॉक्टर साहब आपके साथ बैठने में बहुत मजा भी आ रहा है और बड़ी सूदमंद हमारी ये सेटिंग हुई है, ये लोगों के लिए बहुत फायदेमंद साबित होगी। बहुत शुक्रिया। एक सवाल और आप मुझे थोड़ा सा, क्योंकि हम उन बीमारी की बात कर रहे हैं जो कॉमन है, तो शुगर भी इसमें आती है, मैं जाऊंगा कि हम इसको भी कवर करें। जी हाँ, शुगर की नॉर्मल वैल्यूज और थोड़ा सा प्रिकॉशंस और ये थोड़ा है। जी हाँ, शुगर का बड़ा मिसकंसेप्ट है हमारे पास। एक फास्टिंग होती है नॉर्मल वाली, एक रैंडम होती है, रैंडम उसे बोलते हैं जो खाने के दो घंटे के बाद होती है, ठीक है। और जो निहारमू वाली होती है वो नॉर्मल होती है 110 से कम हो, 110 से कम होनी चाहिए, और 110 से और 125 तक है वो प्री डायबिटिक है। प्री डायबिटिक ये है कि नॉर्मल से बढ़ी हुई है, मगर इसमें कोई दवाई लेने की जरूरत नहीं है। अच्छा ठीक है। मगर जो है ना फास्टिंग वाली, जो नॉर्मल वाली 125 या 126 से बढ़ती है, तो फिर वो आप शुमार होते हो शुगर के मरीज, उसमें फिर आपको दवाई लेनी होती है। अच्छा। मगर जैसे मैंने बताया 110 से और 125 तक जो है वो प्री डायबिटिक है, इसमें दवाई लेने की जरूरत नहीं है। इसमें आपने एहतियात बरतनी है, आपने वॉक करनी है, आपने डाइट कंट्रोल करनी है, आपने मीठा बंद करना है, और उससे आपकी क्या है कि या तो नॉर्मल हो जाएगी या वहीं रुकी रहेगी। अच्छा। आप डायबिटिक में नहीं जाओगे। अगर ये चीजें आप नहीं करोगे तो फिर फास्टिंग वाली जो नॉर्मल वाली 125 से क्रॉस कर गई, फिर तो आप डायबिटिक हो जाओगे, फिर तो आपको दवाई लेनी है। ठीक है। ऐसे ही रैंडम है, रैंडम जैसे खाने के दो घंटे के बाद 180 तक ठीक है, नॉर्मल है, 180 से 140 से कम होनी चाहिए, 140 से और 180 तक ये प्री डायबिटिक है। ठीक है ठीक है, इसमें भी कोई दवाई लेने की जरूरत नहीं, आपने एहतियात बरतनी है। ठीक है। और जब ये रैंडम 200 से ऊपर जो चली जाती है फिर आपको वही डायग्नोस हो गया डायबिटिक और फिर आपको दवाई लेनी पड़ेगी। ठीक है। जब दवाई शुरू होगी तो फिर वो बंद नहीं होती। ठीक है। अच्छा एक बड़ी उस दिन आपसे मेरी बात हुई थी, बड़ी जबरदस्त आपने मुझे बात बताई थी, जिसके हवाले से बड़ा अजीब और गरीब कॉन्सेप्ट हमारे पास यहाँ पे हुआ हमारे लोगों का, लेकिन वो बात सुनने के बाद मुझे लगा कि मिस कॉन्सेप्ट है। ये हेरिडिटी वाला मामला है कि बस जी अब्बू को थी तो लाजमी किसी न किसी को होगी,
और अम्मी को थी कि तो लाजमी किसी न किसी को होगा, लेकिन आपने उसकी कंडीशन बताई थी कि हेरिडिटी में ये उम्र वाला ऐसा आपका हाँ, वो थोड़ा सा ये आपकी बात सही है। ये कॉन्सेप्ट हमारे पास है कि वो फिर वो वाक नहीं करते, कुछ भी नहीं करते, एहतियाती नहीं करते, भाई हमारे फैमिली में रन करे तो हमें होगी, ठीक है। ऐसा नहीं है, देखिए आपकी फैमिली में बच्चा है सबको, ये बात सही है, होती है हेरिडिटी, होती है, ब्लड प्रेशर में भी होती है, शुगर में भी होती है, मगर आप अपने आप को फिट रखोगे, वो एहतियात सारी बरतोगे तो आपको नहीं होगी, नहीं होगी, आप उसे बचे रहोगे। लाजमी नहीं है कि आपके वाले साहब को तो आपको भी हो, ऐसा नहीं है, ठीक है। आप वही एहतियात बरतें, आप अपना डाइट कंट्रोल रखें, अपना लाइफ स्टाइल चेंज रखें, आप अपना जो है खाने पीने पर परहेज करें तो आपको नहीं होगी, ठीक है। लाजमी नहीं है कि हमारे घर में है तो मुझे भी होगी, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं है। अच्छा, यानी कि लबोलुबाब, इन सारी बातों पे हमने काफी डिटेल में बात की आपसे, लबोलुबाब ये है कि अगर हम अपना लाइफ स्टाइल चेंज करें जी हाँ, और उसको अपने आप को एक्टिव रखें जी बिल्कुल, एक्सरसाइज करें जी हाँ, करें और डाइट पे कंट्रोल करें और लाइफ स्टाइल ठीक करें, रूटीन से, तो हम इन सारी चीजों से बस आप अपना लाइफ स्टाइल चेंज करें, आप दिल की बीमारियों से, शुगर से, ब्लड प्रेशर से बचे रहोगे, बचे रहेंगे। लाइफ स्टाइल में ये है कि आप अपनी अगर स्मोकिंग करते हैं स्मोकिंग ना करें, अल्कोहल यूज करते हैं वो ना करें, आधा घंटा डेली वॉक करें, होटलिंग बिल्कुल कम करें, ये बारबेक्यू, स्मोक फूड, तली हुई चीजें ये बिल्कुल कम कर दें, ठीक है। और इसमें आप करेंगे तो इंशाल्लाह ये जो आप इन बीमारी से बचे रहोगे। डॉक्टर साहब, आपसे जब भी नशस्त होती है तो दिल करता है कि नशस्त खत्म ना हो, लेकिन कुछ वक्त की मजबूरियां भी होती हैं। आपका बहुत शुक्रिया, आपने बहुत वक्त दिया, थैंक यू सो मच। थैंक यू नाजरीन, डॉक्टर भगवान दास हमारी साथ से आपकी मुलाकात कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि आज का प्रोग्राम आपके लिए बहुत ज्यादा सूदमंद साबित हुआ होगा। मिलते हैं अगले प्रोग्राम में बेटा की नदी मुलानी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।